आज डीजल इतना महंगा हो गया, डीजल पेट्रोल, किसान की कैपेसिटी नहीं उसको परचेज करके खेती करना। अगर अभी धान की फसल लगेगी तो 400 से 700 रुपए पर घंटा किसान को डीजल खर्च करना पड़ेगा। तो इतना महंगा डीजल खर्च करके खेती नहीं हो सकती। इसलिए आज यहाँ समराला में सारे किसान अपने ट्रैक्टर ले आए हैं। हम एडमिनिस्ट्रेशन को कहेंगे कि ये ट्रैक्टर ही हमारे से ले लो। आप खुद 1000 के करीब ट्रैक्टर होंगे। तो वहाँ सरकार को ऑफर करेंगे कि हम इस भाव पे डीजल खरीद के खेती नहीं कर सकते। सरकार को अपना खजाना भरने की पड़ी है, किसान को अपनी पड़ी है। उसकी आर्थिक हालत दिन ब दिन बिगड़ रही है।